सबसे पहले तो आप सभी मीडिया के साथियों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती टाइम निकाल के यहाँ आए हैं। आज की हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मेन मोटिव है कि जो पिछले 7-8 दिनों से जम्मू सिटी का माहौल है उसके ऊपर बात करने के लिए है। आपने देखा होगा कि इस सीज़न की पहली बारिश जब आज से 8 दिन पहले जम्मू में हुई तो जम्मू की जो शहर की हालात थी वो हम सबके सामने। एक तरफ से सरकार ये दावे करती है कि स्मार्ट सिटी के तहत हमने जम्मू को नया जम्मू बना दिया और करोड़ों रुपए का फंड जो है जम्मू शहर में लगाया। लेकिन आज मैं पूछना चाहता हूँ स्मार्ट सिटी के अफसरों से और जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से भी आपने ये कहाँ फंड लगाया है, ये कहाँ आपने फंड लगाया है। हमारी हालात ये है, ख़ासतौर अगर मैं बात करूँ जम्मू शहर की, तो पानी नालों में कम है, लोगों के घरों में ज़्यादा है। जब हम उनसे पूछते हैं उनको इस बारे में कोई पता नहीं। भाई बारिशें पहले भी होती थी, ये थोड़ी कि बारिश आज जम्मू में नहीं हुई है, बारिशें तो उससे पहले भी होती थी। लेकिन आज क्या वजह है कि स्मार्ट सिटी का करोड़ों रुपया लगाने के बावजूद जम्मू शहर में नालों उफान पर है, लोगों के घरों में पानी है। और सिर्फ 2 बारिशें जम्मू शहर में हुई है मानसून की, सिर्फ 2 बारिशें। 2 बारिशों में आपने हालात देख लिया। जो हमारे इलाके में खासतौर मैं कॉन्स्टिट्यूंसी अगर बहू की बात करूँ तो उन इलाकों की हालत आप देखिए, एक तहसीलदार रिटायर्ड जो हैं उस नाले में बहकर उनकी जान चली गई है, एक और कैजुअल्टी हुई है। मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि सरकार कहां है, कहां है जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन। बरसात से पहले किसी नाले की सफाई नहीं हुई, कोई डिसिल्ट नहीं किया गया। 9 दिन हो गए लोगों के घरों में पानी होकर चला गया, अभी तक उनके इलाकों में से मलबा नहीं उठाया गया जो सरकार ये दावे करती थी। मैं पूछना चाहता हूँ आज स्मार्ट सिटी के ऑफिसरों से कि वो कहाँ है स्मार्ट सिटी। आज लोगों के बच्चे जो हैं वो रात को सोते नहीं हैं, 2 बजे के बाद लोग सोते नहीं हैं क्योंकि थोड़ा सा बादल गरजता है, वो अपने बच्चे उठाते कि पानी आएगा हम इसमें बह जाएंगे। आज स्मार्ट सिटी के पोल जो खुल चुके हैं। और मैं एलजी साहब से पूछना चाहता हूँ, एलजी साहब आपने कहा था नया जम्मू बन गया, करोड़ों रुपया का ठेका बाद की कंपनियाँ ही पैसे लेके चले गई हैं, लेकिन जम्मू शहर बद से बदतर बन चुका है। पानी हमारे घरों में और जो लोगों का नुकसान हो चुका है उसके बारे में सरकार का क्या कहना है। क्योंकि स्मार्ट सिटी एक बहुत बड़ा घपला है। इस स्मार्ट सिटी के तहत बाहर की कंपनियों ने करोड़ों रुपया सरकार से लिया और चले गए हैं। ड्रेनेज सिस्टम फेल हो चुका है, सभी नाले इन्होंने बंद कर दिए, नालों के ऊपर लैंटर डाल दिए, ड्रेनेज सिस्टम इन्होंने अंडरग्राउंड किया, वो सारा फेलियर है। उसकी फेलियर की वजह से पानी लोगों के घर में है। अब पैसे खाएं ठेकेदार, जब पैसे खाएं बाहर की कंपनियां, लुटाएं जम्मू कश्मीर के हुक्मरान जो इस वक्त हुक्मरान में हुक्म कर रहे हैं, तो उसका खमियाजा आम जनता भुगते। आज हमारी पार्टी एलजी साहब आपसे पूछना चाहती है, आज मैं जो स्मार्ट सिटी के इंचार्ज हैं, जो कमिश्नर जम्मू म्यूनसिपलिटी है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, कमिश्नर साहब आप तो किसी से मिलते नहीं, फ़ोन आप किसी का उठाते नहीं। कल 4 घंटे हमारे इलाके के लोग प्रोटेस्ट में रहे हैं, 10 बजे से लेकर 2 बजे तक। 2 बजे के बाद म्यूनसिपलिटी जो है वो एक आदमी वहाँ पर भेजा गया और बात सुनी गई। 4 घंटे जो पब्लिक को सुनते नहीं हैं। आज जम्मू कश्मीर में बीरोतंत्र का राज है और ये एक बहुत बड़ा घपला है। मैं तो सरकार से अपील करता हूँ कि इस घपले की जाँच की जानी चाहिए, इसमें किसने करप्शन किया है। स्मार्ट सिटी के नाम पे करोड़ों रुपया बाहर की कंपनियां ले चुकी हैं, लेकिन नाला किसी का नहीं बना। मुझे आप बताइए, ये नए जम्मू कश्मीर की बात करते हैं, विकसित भारत की बात करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, विश्व गुरु की बात करते हैं। जम्मू शहर में लोग नालों में डूब कर मर रहे हैं, पहली बरसात से मानसून की। इसकी शरेआम जिम्मेवार जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और स्मार्ट सिटी के लोग। और मैं पूछना चाहता हूँ बीजेपी से, 5 साल आपका यहाँ पर मेयर रहा, आपके कारपोरेटर रहे, वो करते क्या रहे, हमें भी बताइए वो करते क्या रहे। अब इनका एक जटाटा जवाब है कि नाले इनक्रोच हुए हैं। मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, कोई एक कमरे का लेंटर डालने की कोशिश अभी बलिए लगाता है ना, तो आपके खिलाफ इंस्पेक्टर पहुंच जाते हैं, नक्शा है जहाँ हमारी सेवा करो। तो जब नाला इनक्रोच हो रहा था जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सोई थी, इनका एनफोर्समेंट विंग क्या सोया था, वो पैसे लेकर इंक्रोचमेंट करवा रहा था। एक आदमी किसी ने अगर किया है तो पूरा इलाका उसका खमियाजा भुगत रहा है। आज हम जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के कार्य प्रणाली पर सवालिया निशान है। आज भी आपने जो बाहर के लोगों को ठेके दिए, कंपनियां पैसा लेके चली गई, जम्मू आज भुगत रहा है। उसकी ड्राइंग के ऊपर मुझे बताइए भी कौन लोग थे जिन्होंने वो प्रोजेक्ट बनाए, वो कौन लोग थे जिन्होंने ये सोचा ही नहीं अगर ये ड्रेनेज सिस्टम बंद हो जाएगा तो जम्मू के लोग कहाँ जाएंगे। पहले करोड़ों रुपया ला के आपने नालों के ऊपर लेंटर डाले, अब करोड़ों रुपया के लगे हुए करोड़ों रुपए दोबारा पैसे लगा के नालों का लेंटर अब तोड़ रहे हो। ये जनता का पैसा है, मेरे और आपके लोगों का पैसा है, ये किसी के बाप की जगीर नहीं। हम ये पूछना चाहते हैं अफसरों से और खासतौर से एडमिनिस्ट्रेशन से, आप जवाब दीजिए जम्मू के लोगों को। जम्मू के लोगों का करोड़ों रुपया जो है वो तबाह हो चुका है। पैसे तो कंस्ट्रक्शन में लग गए, जो जम्मू के लोगों का जानी और माली नुकसान हुआ है।
आप देखिए, आपने सबने कवरेज की होगी, कनाल रोड पे तो मैं कहता हूँ बीच बन चुका है, बीच आम आदमी का उसमें निकलना मुश्किल हो गया। पानी आज तक लोगों के घर में, और सबसे बड़ी बात, लोग पानी से तो बच गए, जो उसके बाद की बीमारी है उससे कौन बचाएगा। जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन सोई हुई है। जिस इलाके में कि मैं कल हमने प्रोटेस्ट किया, आपने उसमें कवरेज की, 9 दिन के बाद कल पहली दफ़ा जम्मू म्यूनसिपलिटी की टीम वहाँ आई है मलबा उठाने के लिए। मुझे बताइए, अब उस बारिश के बाद जो बरसात हुई है, उस बरसात के बाद जो बीमारियां फैलेंगी, उसके लिए जिम्मेवार कौन है? वो भी जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है। यहाँ सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं। हाँ, जो पहले कारपोरेटर हैं बीजेपी के, जो रिटायर हो चुके हैं, जितने भी जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के एम्प्लॉई हैं, जहाँ जो ठेके पर जो कर्मचारी हैं सफाई को, उनके घरों पर बैठे हुए हैं, वो अपनी मर्जी से बंदे भेजते हैं। भाई जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ सो चुकी है? कमिश्नर साहब, मेरी आपसे अपील है जी, एसी दफ्तर छोड़िए, आपको बाहर आना पड़ेगा लोगों की बात सुनने के लिए। मैंने कभी नहीं देखा कि जम्मू म्यूनसिपल कमिश्नर जो हैं वो किसी इलाके पर टूर पे जाते हैं। आज हमारी पार्टी जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को वार्न करती है कि जल्द से जल्द इसका रकबत कराइए। अगर कोई इंक्रोच रहा है तो इंक्रोच तोड़ाइए, अगर नाला साफ नहीं तो नाला साफ कराइए। आप करोड़ों की बातें करते हैं, अगर आप नहीं करेंगे तो एक बड़ा जन आंदोलन जो है वो जम्मू शहर में छेड़ा जाएगा। यह जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अफीसरों से मैं कहना चाहता हूँ, आप एसी दफ्तर छोड़िए, आप बाहर निकलिए। मैं ये नहीं कहता कि सभी लोग नहीं निकलते, कुछ अफसर हैं, लेकिन कमिश्नर साहब आपके ऊपर जिम्मेवारी है, आपके ऊपर स्मार्ट सिटी का भी आपके ऊपर वो कार्यभार वो है, आपके पास कार्यभार। लेकिन स्मार्ट सिटी के नाम पर जम्मू बिल्कुल जो है वो निचोड़ा जा रहा है। जम्मू शहर के जो आम नागरिक हैं उसकी तबाही की जा रही है, और लोगों का करोड़ों रुपयों का माली नुकसान हो चुका है। देखिए, एक घर में जब पानी आता है, घर में बहुत सारे सामान होते हैं, अब आदमी ने बड़ी मुश्किल से अपना फर्नीचर बनाया होता है, सब कुछ बनाया होता है, और जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की नलायकी है ना, बरसात से पहले किसी नाले को डिसिल्ट नहीं किया गया, उसकी सफाई नहीं की गई। अगर किसी ने सफाई करने की कोशिश नहीं की तो इनको पता नहीं था कि बरसात होनी है। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो स्मार्ट सिटी के नाम पे जम्मू शहर के लोगों को लूटा गया है, टैक्स आप हमसे वसूल रहे हो, स्मार्ट सिटी का करोड़ों रुपए के पैसे का हिसाब दीजिए जम्मू की जनता को। आपने वो कहाँ लगाए हैं? आज नालों में पानी, नालों में कम, लोगों के घरों में ज़्यादा है। क्या वजह होगी? बरसात तो इससे पहले भी होती थी। तो जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बिल्कुल फेलियर साबित हो चुका है। हम ये चेतावनी देते हैं सरकार को, जहाँ तो सरकार अपने काम पे आ जाए, वरना जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के बाहर धरना लगाया जाएगा, रोडें बंद की जाएंगी जब तक जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन अपने काम पर नहीं आता। कोई जो उनका काम है उस पर आए, ये उस मसले से बाहर लगने, और एसी दफ्तरों को ये नफसत छोड़े, एसी वाले दफ्तरों को अफसर छोड़े, लोगों की मुश्किल सुनने के लिए बाहर आए। तो ये आज हमारी अपील है। और स्मार्ट सिटी जिसके नाम पे करोड़ों रुपए का घपला जहाँ पर हुआ है, उसकी जांच की जानी चाहिए। जो जो कंपनियां ये ड्रेनेज का काम करके गई हैं उनको बुलाइए और उनसे पूछिए कि आज वजह क्या है कि ड्रेनेज सिस्टम आपका चला नहीं, लेकिन लोगों के घरों में पानी आ चुका है। कह सकते हैं कि अब बेरोस में भी एक पानी आ गया, वहाँ तो गाय माता जी की तो भी बात है। देखिए, मैं तो वो कह रहा हूँ, वेर उसमें पानी आया, 2 गाय माता उसमें बह गई। मैं कह रहा हूँ नानक नगर में, तबूटा नगर में एक नाले में रिटायर्ड तहसीलदार बह गए, एक और कैजुअलिटी होगी, उनकी डेड बॉडी गाड़ीगढ़ से जाके मिली। तो मैं समझता हूँ जम्मू शहर के ऊपर तो बहुत बड़ा खतरा मंडरा दिया है स्मार्ट सिटी ने और भारतीय जनता पार्टी ने, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के राज में स्मार्ट सिटी आई। अब मुझे नहीं मालूम, जो लोग कहते हैं हमें नहीं पता, वो कहते हैं यहाँ कमीशनों का खेल चला है। और भाई खाइए कमीशन, लोगों को मत मरवाइए। आपने जो चीज़ें बनाई हैं उसकी अकाउंटेबिलिटी किसकी है? आज स्मार्ट सिटी की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। आज जो ड्रेनेज सिस्टम फेलियर है उसके ऊपर बात कौन करेगा? सो मैं जो समझता हूँ कि बीजेपी का शर्मनाक जो प्रदर्शन है, जो इनके मेयर 2 बार के इनके मेयर ने, उन्होंने जो शर्मनाक प्रदर्शन किया, वो आज लोगों में आए, लोगों को जवाब दें कि किसने क्या खाया, लेकिन लोग तो मारे जा रहे हैं। सो इसलिए आज हमारी ये सरकार से दोबारा चेतावनी है कि जल्द से जल्द नालों को डिसिल्ट किया जाना चाहिए, नालों को जहाँ कंस्ट्रक्शन करनी वहाँ करनी चाहिए, और जल्द से जल्द हल कीजिए, वरना हम सड़कों पर आएंगे।